राम राम जी, उम्मीद करूँ सब बढ़िया हो गए। और आज हम जा रहे हैं एक नई चीज़ एक्सपीरियंस करवे, और वो है पहाड़ी चढ़वे। जहाँ मैं स्टे कर रहा हूँ वहाँ से सामने एक पहाड़ी दिखा है, तो आज हम जाएंगे और वहीं पे चढ़ेंगे। और तो मैं नज़ारे दिखा दूँ कि कैसे नज़ारे हैं। बस करूँ जैसे जा रहा हूँ वैसे ही लौटा हूँ ना, तो चट्टान पे तो जो पैर वैर फिसलो तो हाथ पैर टूटे, और फिर हॉस्पिटल में वीडियो ऐड करके फिर तो मैं जानी पड़ेगी नज़ारे दिखाए पे। तो उम्मीद करो कि जैसे जा रहा हूँ वैसे लौटा हूँ। सिंगल पीस में ना हाथ पैर टूट गए तो और लहवे के तैरने पड़े होंगे। ठीक है जी, चलता है पहाड़ी की तरफ। सीधी सीधे पहाड़ी दिखाऊंगे तुम्हें, आ जाओ। चिड़ियों की चहचहाट, चिटर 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 चिटर, और भरी दोपहरी में बकचोदी काटते हुए हम। आ जाओ चलो, जगह बवाल है, हरियाली कमाल है। तो मंदिर है, पल्ले में भाई सब बैठे हुए गाने वाने सिखाते हुए हम निकलेंगे आगे से या साइड में, और फिर चढ़ाई करेंगे नकाद नकाद बाबारे पर। सामने से हम लोग आया वाले पर फिर ऊपर से आई बर्ड व्यू से फोटो खींचेंगे जाएंगे जहाँ पे चढ़वे के लिए, और निकलेंगे यहाँ से। ठीक है जी, तो चलो चलो वो बेंच स्टार्टिंग ही खराब रही है। काट फाट जगह भाई, काट फाट ये समझ दो। कौन पीछे तो नाम ले दो ना, हट के फ्लावर। चट्टान यार है तो कभी उड़ेंगे हम तो आएगा। खैर स्वाद तो है जगह में। की जाए क्या होनी चाहिए सेल्फी स्टिक। जब फिर बनाते भी वीडियो बवाल सी। यार चट्टान चढ़ो इजी हो एज कम्पेयर टू दिस सैंड ड्यून। यहाँ में ना रेत पैर पकड़ता है, और हाँ व्यू एक नंबर है। कितनी रेती रेत, मीन्स चारों ओर रेती रेत। ठीक है जी, इसमें पेड़ वेड़ है और सामने चट्टान, पेड़ ही पेड़ है, चट्टान ही चट्टान है। रात में कोई आदमी आवे तो वहाँ के लिए डर ही डर है, और जो पीछे दवा को नाम लगा वहाँ के सामने यमराज है। यह जगह पर रात में आएगा बहुत मज़ा आएगा, बहुत बेहद एक नंबर जगह। देखो ये कोई पुलिस वाले आए हैं तो उनने शायद अपना मीन्स शायद कोई पुलिस वाले आए तो वे अपना पुलिस वाले इनको रंग हुए कराएगा, वे लगाएगा। मेरा ना चाहे मैं तो देख ना रहा हूँ, बट हाँ मैं यहाँ बैठ के जब मैं देख रहा हूँ तो मैं दिखाई दे रहा है। सो ओवरऑल द प्लेस इज ब्यूटीफुल। आए वहाँ साइड से, ठीक है, वो जो सामने एक पेड़ दिखाई दे रहा है थोड़ा सा कीकर टाइप को, वहाँ साइड से आए। देखो बगल में रास्ता हुआ तो जाएंगे यहाँ साइड से। ठीक है, तो वहाँ से आगे भी निकलेंगे, वहाँ तो उतरेंगे। सो दौड़ते हुए
तो अभी यार वहाँ तो यहाँ हद 2 मिनट मीन्स 10 सेकेंड। जाएगा नीचे। बस वाले बाइक वाले में दे दी, वो प्यार से निकली हुआ। जो हमारी यूपी हो तो 2 का नंबर आ जाता। तो फाइनली वी आर बैक एट रूम और काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस रहा। बस तो सामने जंगली सुअर ना आता तो और ज़्यादा बढ़िया रहता। छाया हुआ जगह पर रात में भी चाय की, मगर जब दिन में ऐसा सन्नाट हो तो भाई रात में तो और ही कम होगा। मगर माउंटेन ड्यू पी के जाऊँगा क्योंकि डर के आगे जीत है।